Dear students, exercise number 4.1, quadratic equations. Standard form of quadratic equation is ax square plus bx plus c equals to 0. In previous lesson, we have discussed about this topic, quadratic equations. A quadratic equation is an equation which has highest exponent 2. यदि वेरिएबल के ऊपर हाईएस्ट एक्सपोनेंट 2 आ रहा है तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहलाती है। हमने देखा था कि इसके सॉल्यूशंस भी दो होते हैं। इट हैज़ टू सॉल्यूशंस और यू हैव इन अदर वर्ड्स यू कैन से इट हैज़ टू रूट्स। We have seen various types of quadratic equation in question number 1. Now, I am coming on question number 2. Question number 2 is about situations. S-I-T-U-A-T-I-U-N-S. Situations. Some situations are given. Some daily life situations. Question is, represent the following situation in the form of quadratic equations. The question is, represent these situations in form of quadratic equation. This is the form of quadratic equation. मतलब आपको इन situations को read करके understand करके convert करना है इस form में। बस ये question है आपका। तो question देखो, इसकी जो first situation है, word problem है, वो दे रखी है। The area of rectangular plot. A rectangular plot is given. This is rectangle. Area. This is the area. This rectangle covers the surface on the paper. So this is the area of this rectangle. And area of this rectangle is given 528 square meters. This is the unit of area square meters. Next line is given the length of the plot. This is the length. And this is the breadth. The length of the plot is in meters one more means plus one. Then. This is word then. Then used for comparison. Tulna ke liye, compare karne ke liye isko use kiya jata hai. Ye then. Twice its breadth. If we take breadth as x meters, then what will be the length? Twice of breadth and more than one. This is the length. Length is one more than twice its breadth. Twice its breadth. मतलब breadth के double से एक ज़्यादा. तो ये length आ गई. तो इस situation में हमें breadth और length को compare करके लिख रखा था. और breadth जो smaller quantity है उसे हमने x मान लिया. तो जो larger quantity होगी वो हम लिख रहे हैं 2x plus 1. We need to find the length and breadth of the plot. अब हमें इसकी length और breadth find करने का जो question है वो given है. इस form में पहले तो represent करना है, फिर इसका जो है x और ये जो x है breadth अगर निकल जाती है तो length भी निकल जाएगी. 2x plus 1 से compare कर रखी है वैसे ही. तो यहाँ लिखेंगे let us suppose breadth. हमने breadth से शुरू किया है इसको. X meters. So length equals to length कितनी हो गई? कैसे दे रखी थी length? More than one. One more. And how? From which?
फ्रॉम विच किससे ज्यादा दे रखी थी, ट्वाइस ऑफ ब्रेड्थ, ट्वाइस ऑफ ब्रेड्थ, मोर देन वन, ट्वाइस ऑफ ब्रेड्थ, दिस इज द लेंथ. एंड एरिया इज गिवन, एरिया इज 528 मीटर स्क्वायर, एरिया इज गिवन 528. तो ये हैव नॉन दिस फॉर्मूला, ये आप फॉर्मूला जानते हैं आराम से, एल इंटू बी, ये आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी एल इंटू बी पुट करने में. एल इंटू बी जो दे दिया वो है 528. एल की वैल्यू आपको ये लिखनी है और बी की वैल्यू ये लिखनी है. एल की वैल्यू ये लिखनी है, ये भी मीटर्स में है. एल की वैल्यू कितनी आई, 2x+1, और ब्रेड्थ की वैल्यू कितनी आई, x. ये इंटू आप एलजेब्रा में आप जानते ही हैं, अंडरस्टूड है, इंटू 528. अब आपको इंटू करना है यहाँ पर, 2x into x, 2x² + x into 1x = 528. आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म जो होती है वो ax² + bx + c = 0 होता है, इक्वल्स टू जीरो होता है. यहाँ इक्वल्स टू जीरो शो नहीं हो रहा है, तो इक्वल्स टू जीरो शो करने के लिए क्या करेंगे, इस नंबर को, इस क्वांटिटी को लेफ्ट में ले आए, राइट से लेफ्ट में ले आए, तो ये वेकेंट प्लेस हो जाएगा, इस वेकेंट प्लेस को जीरो लिखेंगे आप. तो 2x² + x - 528 = 0. अब देख सकते हैं एक्स स्क्वायर की टर्म पहले है, फिर एक्स वाली टर्म है, और फिर कॉन्स्टेंट क्वांटिटी है, तो ये आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म बन चुकी है. अब आप x की वैल्यू इसमें से निकालना चाहते हैं तो आप फैक्टर मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं. a की वैल्यू हमें दे रखी है 2, ये देखिए एक a को 2 दे रखा है, और c की वैल्यू कितनी दे रखी है, 528. तो सबसे पहले आप a इंटू सी करेंगे, मतलब 2 और 528 को इंटू करेंगे, तो 28 × 2 = 56, 5 × 2 = 10, 1056. इस 1056 के फैक्टर्स कर बना लीजिए सिंपली, जो आप 6th, 7th से ही करते आ रहे हैं ये फैक्टर्स. 2, 5, 2 से डिवाइड कर दें, यहाँ इवन नंबर है, 2, 5 = 10, 2, 2 = 4, यहाँ 1 कैरी हो गया, 2, 8 = 16, फिर 2 से डिवाइड कर दिए थे, 2, 2 = 4, एक कैरी हो जाएगा इधर, 2, 6 = 12, 2, 4 = 8, 2 से फिर डिवाइड कर दिए, 1, 2 = 2, 2, 3 = 6, 2, 2 = 4, फिर 2 से डिवाइड कर दीजिए, 2, 6 = 12, 2, 6 = 12, यहाँ 2, 6 = 12, एक कैरी हो जाएगा, 2, 33 आ जाएगा, फिर 3 से डिवाइड करेंगे, 3 × 3, 3 × 3, 11, 1. इंटू करने पर क्या आना चाहिए था, इसको और इसको इंटू करने पर 1056 आना चाहिए था, और यहाँ माइनस है, ये 9th क्लास में हमने पढ़ा था कि माइनस होता है यहाँ थर्ड टर्म पर, तो मिडिल टर्म का जो नंबर है वो माइनस करने पर आना चाहिए. तो 1056 के कितने फैक्टर्स आए आपके सामने, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 फैक्टर्स आ गए. इन 7 फैक्टर्स के आपको ग्रुपिंग करनी है, आपको क्या करना है, ग्रुपिंग करनी है, आपको ग्रुप बनाने हैं, ऐसे फैक्टर्स के ग्रुप बनाने हैं जिनमें 1 आ जाए माइनस करने पर, और केवल आपको 2 ही ग्रुप बनाने हैं, ओनली 2 ग्रुप्स, 2 ही ग्रुप बनाने हैं. यह आपके सामने हैं इतने फैक्टर्स, 7 फैक्टर्स, इनके 2 ग्रुप बनाने हैं, तो मैं बना रहा हूं इनका एक ग्रुप बना दिया, 11 और 33 को मिक्स कर दिया तो 33 आ गया. अब बाकी बच गए कितने, 5 फैक्टर्स बच गए, 1, 2, 3, 4, 5, इनको आपस में इंटू कर लीजिए, इन सब को इंटू कर लीजिए, इन सब को इंटू करना है, इन सब को इंटू कैसे करेंगे, 2, 2 = 4, इन दोनों को इंटू किया, 2, 2 = 4, 4, 4, यहाँ इन दोनों से 4 आ गया, 4, 4, 4 को 2 से इंटू किया तो कितना आया, इन दोनों से 4 आया, 4 को 2 से इंटू किया, 8 आ गया इन तीनों से, 8 आ गया इन तीनों से, तो 8 को 2 से और इंटू किया तो क्या है, कितना आया, 16, इन चारों से 16 आ गया, 16 को फिर 2 से मल्टीप्लाई किया तो 32. देखें दोबारा से, 2, 2 = 4, यहाँ से काउंट करना है क्योंकि ये दोनों तो 33 बन चुके हैं, ये दोनों 33 बन चुके हैं, बाकी बचे हुए को आपस में इंटू करना है, तो 2, 2 = 4, 4, 2 = 8, 8, 2 = 16, 16, 2 = 32, 2, 2 = 4, 4, 2 = 8, 8, 2 = 16, 16, 2 = 32, तो एक आ गया 32 और एक हो गया 33. आप देख सकते हैं 32 और 33 दोनों में जो डिफरेंस है, माइनस है, वो 1 है. तो ये 2 फैक्टर्स हैं वो आपको इसकी जगह पर रखने हैं, x की जगह पर, 1x की जगह पर 33 - 32 लिखना है,
तो x साथ में रहेगा, तो 2x स्क्वायर प्लस 33x माइनस 32x माइनस 528 इक्वल्स टू जीरो। देखिए 1, 2, 3 टर्म्स थी, 1, 2, 3, 4 टर्म्स आ गई। फर्स्ट टू और लास्ट टू में से आपको कॉमन लेना है, इन दोनों में से जो डिजिट है वो है 2 और यहाँ 33, इनमें कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, तो x वेरिएबल है, यहाँ 2 पावर है या 1 पावर है, तो x वेरिएबल कॉमन आ जाएगा यहाँ। तो x वेरिएबल कॉमन आया तो कितना आ जाएगा, 2x, एक x अंदर एक x बाहर, प्लस 33x बाहर आ गया, माइनस इन दोनों से फर्स्ट टर्म में 2 चाहिए तो 2 चाहिए, तो यहाँ 16 कॉमन लेना पड़ेगा, 16, और x कॉमन नहीं है, यहाँ 16 कॉमन ले लीजिए, 16 टू जा 32, और यहाँ माइनस माइनस प्लस, या बाहर माइनस है अंदर से साइन चेंज हो जाएगा प्लस, और यही नंबर आपको 33 लिखना है, 16 थ्री जा 48 और फिर 48 आ जाएगा। 2x प्लस 33, 2x प्लस 33 तो कितना आया, एक तो बच गया 2x प्लस 33 और दूसरा फैक्टर बच गया x माइनस 16 इक्वल्स टू जीरो। यहाँ इधर और लिखते हैं, इधर 2x प्लस 33 इक्वल्स टू जीरो, तो क्या आ जाएगा, 2x इक्वल्स टू, या तो ये नंबर जीरो के इक्वल है क्योंकि दोनों इनटू में जीरो आ रहे हैं, या तो ये नंबर जीरो के इक्वल है या ये नंबर जीरो के इक्वल है। तो फर्स्ट फैक्टर को लिया मैंने यहाँ 2x प्लस 33 इक्वल्स टू जीरो, तो ये क्या देगा अपने को, 33 को इधर लेना पड़ेगा, तो x की वैल्यू माइनस माइनस में आ रही है, देखिए ध्यान से, यहाँ पर x की वैल्यू आ गई माइनस 33 अपॉन 2, और x हमने क्या माना था, एक लेंथ या ब्रेड्थ मानी थी, तो ये नॉट एप्लीकेबल है, नॉट एप्लीकेबल कहलाएगा ये वैल्यू गलत है, x की नेगेटिव नहीं आनी चाहिए, क्योंकि लेंथ हमेशा पॉजिटिव नंबर होती है, या फिर या तो ये जीरो के इक्वल है या फिर ये नंबर जीरो के इक्वल है, x माइनस 16 को जीरो लिख के देखें, तो यहां से आपको ये जो इस साइड में जब ट्रांसफर हो जाएगा तो ये पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगी, x इक्वल्स टू 16, और x आपने क्या माना था, ध्यान है आपको, आपने माना था ब्रेड्थ, चौड़ाई मानी थी हमने इस रेक्टेंगल की, और लेंथ कितनी आई थी हमारी, लेंथ आई थी 2x प्लस 1 थी, तो आप ध्यान से देखें 2x प्लस 1 मतलब इसका x की वैल्यू 16, तो 2x कितना हो गया 32 प्लस 1 33 मीटर्स, तो लेंथ हो गई 33 मीटर्स और ब्रेड्थ हो गई 16 मीटर्स। अगर इन दोनों को इनटू करेंगे तो आपका यही आएगा 528 आएगा, देख लीजिए 16 इंटू 3 48 का 8 4 कैरी हो गया 48 प्लस 4 52 m² आ गया, वही 528। तो ये आपका क्वेश्चन है, आपको ऐसी सिचुएशंस को पहले ऐसे स्टैंडर्ड फॉर्म में शो करना है और स्टैंडर्ड फॉर्म को फिर सॉल्व करना है, फैक्टर मेथड बिल्कुल इजी है, इस मेथड से सॉल्व करना है, ये आपका क्वेश्चन है पूरा। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।